भाई बैग पक्की शॉप का हमने फीमेल की है, अमेरिकन बुल्ली। गुड कहाँ से क्वालिटी की मेल है, कहाँ फीमेल से है। कहाँ से आए भैया आप? मेरठ से आए भैया, स्पेशल मेरठ से आए हैं स्पेशल भैया। मेरठ से बात करते हैं और काफ़ी हरियाणा। दिनों से इन्होंने पपी बुक किया था, आज ये डिलीवरी ले रहे हैं भैया। अच्छी फीमेल है। भाई से संपर्क करें सभी फीमेल लेने के तो लिए। तो भाई खास से लेना है हरियाणा, अपना बागपत भाई से बात होगी, इंस्टाग्राम हरियाणा बात वो करना था, भाई ने एकदम डिलीवरी की है।